डीजल के बढ़ते दाम ने आपको परेशान कर रखा है। ट्रकर्स का सारा प्रॉफिट फ्यूल में चला जाता है। अब इसका सॉल्यूशन आ चुका है। आप सब्सक्राइब कर लो लॉब लॉजिस्टिक को एंड मैं सॉल्यूशन बताता हूँ। इंडियन ऑयल मिनिस्ट्री का एक गोल है, अगले 5 से 7 सालों में 1/3 ट्रक्स जो है ना वो LNG पर चलेंगे। इससे जो ट्रकर्स का ऑपरेटिंग कॉस्ट है ना वो 40% से ज्यादा कम हो सकता है एंड एमिशंस भी 30% से कम हो जाएंगी। इस वाले प्लान के लिए 29 LNG स्टेशंस तो ऑलरेडी बन चुके हैं एंड सरकार इसे और ज्यादा बढ़ा रही है। एंड दिल्ली मुंबई जो एक्सप्रेसवे है ना उसे तो LNG हाईवे बनाने का प्लान है। ये वाली चीज सिर्फ ट्रक्स के लिए नहीं, पूरे देश के लिए एक गेम चेंजिंग मूव है। आपका क्या मानना है? कमेंट्स में जरूर बता देना।